नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल आरोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा में। सर्दी जुकाम का ना तो आने का टाइम है और ना ही जाने का टाइम, ये कभी भी किसी को भी हो सकता है। सर्दी जुकाम होने की बहुत सारी वजहें हो सकती हैं। देखो, ठंड में सर्दी जुकाम होना तो आम सी बात है, लेकिन कई लोग तो गर्मी में भी सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं। तो अगर आप भी सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ और जानिए कि कैसे छोटे मोटे घरेलू नुस्खों से आप सर्दी जुकाम को कंट्रोल कर सकते हैं। ज्यादातर सर्दी जुकाम तब होता है जब मौसम चेंज होता है। मौसम चेंज होने के टाइम पे आपकी बॉडी का टेम्परेचर मौसम के टेम्परेचर से जल्दी घुल नहीं पाता है और ऐसे में ज्यादा चांस बन जाते हैं छोटी मोटी बीमारियों के लगने के। सर्दी जुकाम और बुखार के टाइम में आप जितना ज्यादा गर्म चीजें खाएंगे उतना ही आपको फायदा होगा। गर्म चीजों में आप सूप, दाल और मीट का सेवन कर सकते हैं। गर्म चीजें खाने से जल्दी ही सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। दोस्तों, इन्फेक्शन वाली बीमारियां बहुत तेजी से फैलती हैं और ऐसे में बीमारियां जल्दी से हटती भी नहीं है। अगर घर में किसी एक को वायरल या कोई इन्फेक्शन वाली बीमारी लग जाए तो एक एक करके सबको लग जाती है। इससे बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि शुरुआत में ही डॉक्टर के पास जाकर इसका इलाज करवा लीजिए। साथ ही बुखार हो या सर्दी जुकाम, ऐसे में अगर आप दिन में कम से कम 3 बार तुलसी की चाय पिए तो 2 दिन के अंदर ही आपकी बीमारी उड़न छू हो जाएगी। तुलसी हमारे अंदर बैक्टीरिया को मारने में मदद करती है और सेहत को अच्छा बनाती है। अगर आपकी बॉडी अंदर से बहुत कमजोर है तो आपको किसी भी टाइप की बीमारी बहुत आसानी से लग सकती है। इसका ये भी मतलब है कि आपका इम्यूनिटी लेवल बहुत कम है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि उन बीमारियों को रिकवर करने के लिए आपको बहुत ज्यादा टाइम लग सकता है। सर्दी और जुकाम से बचने के लिए आप जितना हो सके उतना ज्यादा पानी पीजिए और गर्म पानी के गरारे भी कीजिए। सर्दी और जुकाम के इलाज के लिए गर्म पानी के गरारों को सबसे बेस्ट माना गया है। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर घोल लें और इससे दिन में कम से कम 3 बार गरारे करें। आप अदरक की चाय भी पी सकते हैं। तुलसी के मुकाबले अदरक का सेवन भी एकदम असरदार है। ज्यादातर लोग अदरक को सीधा खाने से अच्छा उसकी चाय बनाकर पीना पसंद करते हैं। सर्दी और जुकाम के लिए नींबू भी बहुत असरदार है। नींबू का असली काम बॉडी में पानी की कमी को पूरा करना होता है। तो ऐसे में अगर जो लोग पानी कम पीते हैं वो अगर दिन में कम से कम 3 गिलास नींबू पानी पिए तो आप बीमारियों से राहत पा सकते हैं। सर्दी जुकाम में जितनी गर्म चीजें खा सकें उतनी खाइए। ऐसे में आप गर्म दूध भी पी सकते हैं। रात को सोने से पहले 1 गिलास दूध में शहद मिला लीजिए और सोते समय नींद भी अच्छी आएगी जो सर्दी जुकाम के टाइम पर उड़ जाती है। अगर आपकी नाक बंद है और आपकी छाती में बहुत सारा बलगम जमा हो गया है तो आपको शहद खाना चाहिए। शहद इतना गर्म होता है कि वो आपकी बॉडी को अंदर से बहुत गर्मी पहुंचाता है, जिससे आपकी नाक खुल जाती है और छाती भी सही हो जाती है। सर्दी और जुकाम के टाइम पर आप विटामिन सी का सेवन भी कर सकते हैं। डॉक्टर्स की माने तो बुखार और सर्दी जुकाम के टाइम पे अगर आप विटामिन सी की मात्रा लेते हो तो आपकी बीमारी ठीक होने के ज्यादा चांसेस बन जाते हैं। तो इसके लिए आप संतरा या कीवी का सेवन कर सकते हैं, जिनमें विटामिन सी पाया जाता है। तो दोस्तों, इन टिप्स को जरूर ट्राई करें और हेल्दी, हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल आरोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को। धन्यवाद।